दोस्तों, आप लोगों ने लोगों को खराटे लेते हो जरूर सुना होगा, बट क्या आप जानते हैं लोग खराटे कैसे लेते हैं? चलिए जानते हैं आज इसकी इस 3D एनिमेशन वीडियो के साथ। जब लोग गहरी नींद में सोते हैं तो सांस लेते हैं, जब सांस एयर वेव में कलेक्ट हो जाती है तो इसलिए वहाँ से वाइब्रेशन स्टार्ट हो जाती है। अगर आप खराटे से बचना चाहते हैं तो आप पीठ के बल ना सोए, बल्कि दाएं या बाएं होकर सोए। ऐसी वीडियो देखना तुम्हें पसंद है तो चैनल को लो सब्सक्राइब और वीडियो को लो लाइक। थैंक यू।